हेलो दोस्तों, राम राम। आज हम लोग बनाएंगे आलू बैंगन की सब्जी। देखिए दोस्तों, यहाँ पे कुकर गरम हो गया है। इसमें अब हम लोग तेल डालेंगे। देखिए तेल गरम हो गया है। इसमें अब हम लोग मेथी डालेंगे। इसमें हम लोग हरी मिर्ची डालेंगे। मिर्ची यहाँ पे जल गया है। अब इसमें हम लोग आलू बैंगन डालेंगे। इसको थोड़ा सा डाल देंगे। देखिए दोस्तों, यहाँ पे मैंने जीरा, लहसुन और धनिया का पेस्ट बना दिया है। फिर इसमें हम लोग हल्दी पाउडर डालेंगे। थोड़ा सा पीसी हुई सूखी मिर्ची, देखिए दोस्तों यहाँ पे भुजा गया है। इसमें हम लोग टमाटर डालेंगे। फिर जो मसाला तैयार किया तो उसको डालेंगे। नमक स्वाद अनुसार डालेंगे। अच्छी तरह इसको हम लोग मिला देंगे। देखिए अब सब्जी भुजा गया है। इसमें अब हम लोग पानी डालेंगे। अब इसमें हम लोग पानी डालेंगे। यहाँ पे मैंने गर्म पानी कर लिया था। हम लोग ढक्कन को बंद कर देंगे। चलिए देखते हैं, हम लोग की सब्ज़ी तैयार हो गई होगी। हेलो दोस्तों, देखिए हम लोग की सब्ज़ी तैयार हो गई है।